आज मेरे हाथ में इस किताब का नाम है जिक्रे आर्चले, लव नोट्स, पल्ली वित्रिवेदी की किताब है, पल्ली वित्रिवेदी की कुछ किस से मैंने, लव नोट्स, एक्शली किस से कहना ठीक नहीं है, लव नोट्स मैंने आपको पहले भी सुनाए है, आज मैं इसी किता किताब आई है इस किताब से मैं आपको कुछ लव नोट सुनाऊंगा शुरू करें इसकी बाते हैं जो पहला लव नोट है वो ये कहता है गिरता है गुलमहर खुआबों में राद भर ये गाना आपने सुना होगा ये लिरिसिस है राजशेखर उन्होंने लिखा है और इसको प्यारा लव नोट है अपरेल का महिना चल रहा है खतम होने वाला और इसकी शुरुआत जो है वो मई से होती है कि मई की तपन भरी दोपहर के बाद हुई हल्की बूदाबादी के बाद मिट्टी की सोंधी सुगन से महकी हुई सुहानी शाम है जैसी इस वक्त है लड़की अपने दोस के साथ एक लंबी वाक पर निकली है धुली हुई काली डामर रोड जिसके दोनों और घने पेड लगे हैं एक ही बारिश के बाद निखराई है लड़की और उसका दोस्त अलग अलग शहरों में रहते हैं दोस्त लड़की से मिलने उसके शहर आया हुआ है धेर दोस्त ने लड़की की सबसे कोमल रग थीरे से दबाई तुझे क्या लगता है लड़की हलके से मुस्कराई हम ध्यान से देखने दे अपनी आँखों में दिखाई थो साला आभ भी वही दे रहा है दोस्त ने लड़की की आँखों में जhाकनी की एक्टिंगी है और शरार यानि अब तक वही सुई अटकी है तेरी, हद होती है यार, कब तक अतीद को यू पकड़ कर बैठी रहोगी, दोस्त अचंबे में है और उसके स्वर में हलकी नाराजगी भी है, अब मेरे हाथ में क्या इससे बाहर निकलना है तो है, क्या कर सकती है, क्यों नहीं कर सकती, आग पर मुझे ही किसी से ना हो पाया, वैसे तू नाराज और दुखी ना हो, मैं बहुत खुश हूँ, पता है प्रेम में प्रेमी के साथ रहते हुए खुआशें अप एक शाएं साइड इफक्ट की तरह होती है, जो आपको हमेशा खुश नहीं रहने देती, खुशी के साथ ए पलों की स्मृती से जगमगाता हुआ, प्रेम में साथ होते हुए हम और करते भी क्या हैं सिवाए स्मृतियां बनाने के, एक ना एक दिन हर रिष्टा या तो खत्म हो जाता है या वैसा नहीं रहता जितना खुबसूरत वो कभी था, ऐसे में साथ रहो या दूर काम तो स्म कराते हैं हमें, चाहें फिर वो नीदों का त्याक कर बार बार मूद होकर रात रात भर बाते करना हो, या फिर अजीब और गरीब बहाने बना कर उससे मिलने के सौजतन करना, ज्यादा समझदारी इश्की दुश्मन है, क्या बात है, आईम इंप्रिस्ट, चल तू बता, त क्या करेगा तू जानकर, तू बता तो सही, मुझे जानना है बस, और सुन, मैं चलते चलते थट गया हूँ, सामने कितना सुन्दर गुलमोहर का पेड़ है, और इसके फूल जैसे हमारे लिए ही रेट कार्पेट बिछाया हूँ, चल इसके नीचे बैठते हैं थोड़ी दे लड़की बात पूरी होने से पहले ही पिछले वक्त में जा चुकी है, और अब उसकी आँखें कहीं शून में स्थिर हो गई हैं, पलके भारी हो चली है नन्नी मुंदों के बाहर से अब वो दोस्त को कुछ नहीं बता पा रही है, बलके खुद से बाते कर रही है, अब दोस्त कहीं है ही नहीं, इस भीड भरे पार्क में सिर्फ वो है, और मन की किताब में सजी स्मृतियां, अलफाजों की सूरत में होटों पर खेल रही हैं, लाल फूलों से लदे गुर्मो में समाया रहता था, जैसे हर सास बस उसी का नाम जबती थी, एक पल भी ऐसा ना था जब उसका ख्याल जहन से अलग होता हो, जी चाहता था कि कभी जुरून में उसका नाम पुकारते सारे शेहर में दौरती फुरू, कभी मन करता था कि उसके आफिस पहुंच जाओं और सी ने से लगा लो, पर ये जुनुनियत बस दिल के भीतर ही चक्कर काटती रही और मैं खुद पर मुस्कुराती रही, उसकी कविताओं का शौक था, उसे दुनिया की सबसे सुन्दर कविताओं पढ़वाना चाहती थी, इसलिए दुनिया के सारे कवियों की कविताओं चाहती थी, ऐसे मैं उस सारी बातें जो मैं उसके साथ उन पलों में होती, वो उससे कहती, रिकॉर्ड करके उसे वाट्सअप पर भेजा करती और इस तरह हम दोनों ने दुनिया साथ घुमी, आदी रातों को बेचैनी में जाटते हुए कई खत लिखे, कुछ भेजे और ब प्रतीक्षा में आखें सुझाए, रात रात भर जागी, लड़की जाने कहां खोई बस बूलती जा रही थी, तभी लड़के ने उसके गाल पर खिचाई, एक तरल लकीर देखी और टोका, बस कर, तु कब समझेगी कि ये सब अतीब था, वो वक्त गुजर चुका है, ये जिस गुलमोहर के नीचे हम बैठे हैं न, उसके जनम दिन पर मैंने उसे तोफे में दिया था, और हम दोनों ने इसे यहां रोपा था, मैं जानती हूँ वो भी कभी इस शहर में आता होगा, तो कुछ पल इसके नीचे जरूर बैठता होगा, अब कहो, किस मृतिया सास नहीं ली थी, दोस्ता वाग था, उसने लड़की को खीच कर गले लगा लिया, उसके गालों पर भी एक गीली रेखा खिंचाई थी, गुलमोहर के देखते हुए फूल अब भी जहर रहे थे, लड़की की देह पर भी और दुनिया के किसी हिस्से में अपने घर चैन से सोई लड़के के सुक्ण में लव नोट, भल वी तर्वेदी, जिक्रे चले, जिक्रे यार चले, है ना कितना खुबसूरत, गिरता है गुलमोहर क्वाब मेरा धार, अब मैं जो आपको लव नोट सुनाने जा रहा हूँ, उसका नाम है, जिस दिल पे नास था, मुझे वो दिल न लातों में थामें बर्राए गले से कह रहा था, प्लीज, बहत प्यार करता हूँ तुमसे, पुरानी गल्तियों के लिए मुझे माफ कर दो, तुमसे दूर रहकर ऐसास हुआ है कि मैंने क्या खो दिया, इतने सालों में मैं भी जैसे अंदर से खाली हो गया था, तुम्हारे स बनी बैठी थी, सूखी आखें, खाली चेहरा जिसमें कोई भाव उपस्तित नहीं था, चेहरे पर एक शून सा पसरा हुआ, दूर नहीं रह सकते थे तो गए ही क्यों थे, लड़की ने सीधा प्रश्ट किया, दुनियादारी में उलज गया था, तब पहचानी नहीं पाया खुद को नहीं जान पाया था कि दरसल मेरी असली खुशी कहां है, अब जान पाया हूँ, तुम से अलग मैं हूँ ही नहीं, तुम हो तो मैं हूँ, प्लीज मान जाओ, दस बरस लगे तुम्हें खुद को जानने में, मगर अब मैं केले जीना सीध पे हूँ, मुझे नहीं तुम्हारी जिंदीगी में कोई और आ गया है, अगर ऐसा है तो मैं चुप चाप चला जाओँगा, तुम्हारी जिंदीगी में कोई भी नहीं है, लड़की ने लड़के की आँखों में दिखते हूँ, दढ़ता सका, तो फिर क्या, आप तुम मुझसे प्रेम नहीं करती ह प्रेम तो अभी तुमसे ही करती हूँ पर पता नहीं लेकिन कुछ तो मर गया है पीतर शायद वो प्रेम नहीं है यकीन प्रेम नहीं मर सका है मर गई है तो तुम्हारे साथ की अच्छा विश्वास करो मैं तुमसे बदला लेने के लिए तुम्हारे प्रस्ताव को नहीं ठुकरा रही मैं बेमान नहीं हो सकती तुम्हारे प्रती शायद एक बार हो जाओं पर खुद से बेमानी नहीं करूँगी बेमन से तुम्हारे साथ रहकर खुद से अन्याय नहीं करूँगी प्रेम मर जाता तो जीवन शायद ज्यादा आसान हो था साथ नहीं चाहिए अब तुम्हारा जब तुम चले गए थे तब बहुत रोई थी समझ नहीं आता था कि कैसे तुम्हें वापस बुलाओं उन दिनों तुम्हारे साथ की इच्छा से दूर भागने के लिए वाइन से लेका नीम की गोलियों तक का सहारा लिया कितना रोती आखे भीरे भीरे संभलने लगी अपने लिए अपने साथ जीना सीखने लगी अब किसी से कोई उम्मीद नहीं थी यह जीब है लेकिन सच यही है कि तुम से प्रेम होते हुए भी तुम्हारा साथ नहीं चाहिए हाँ जिस दिन तुम्हारे साथ रहने की उत्कट इच्छा जाग गई खुद तुम्हारे पस चलकर आउँगी और तुम्हारे आगे बाहें पहला कर खड़ी हो जाऊँगी उस पल तुम्हारा जो भी निड़ने होगा वो मेरे सरमाते होगा अकर उस पल तुम साथ ना रहना चाहो तू मना कर देना पर प्लीज अभी मेरे फैसले का सम्मान करो। लड़की एक सांस में कह गई थी। लड़के ने गहरी सांस ली थी और उट खड़ा हुआ था। मैं इंतजार करूँगा। लड़का ठके कदमों से वापस चल दिया। हलकी बारीश शुरू हो गई थी। लड़की लड़के को ओजल होने तक देखती रही थी और फिर अपने डायरी खोल कर लड़के को खत लिखने लगी थी। उन सारे खतों में एक खत और जुड़ गया था जो लड़के को लिखे गए थे पर कभी भेजे ना गए थे। पल्ली वित्रवेदी के लव नोट्स हैं, जिक्रे यार चले, बहुत खुबसूरत लिखती हैं पल्ली वित्रवेदी, इनके लव नोट्स मैंने पहले पढ़े हैं, और अब क्योंकि इनका एक संकलन आ गया है इन लव नोट्स का, आप पढ़ सकते हैं, सार्थक से आया है, जो कि राजकमल प्रकाशन का ही एक सायोगी संस्थान है, और इसकी कीमट 2500 रुपए है, बड़े खुबसूरत लव नोट्स है, अगर आप इश्क कर रहे हैं, इसकी तमन्ना नहीं होती है, इश्क करने की, तो इनको पढ़िये जरूर, यहां से महसूस करेंगे, सो दो लव मैं और पढ़ता हूँ, जिन्दगी नाम है कुछ लम्हों का और उनमें भी एक वही लम्हा, अब यह कौन सा लम्हा होता है, देखिए, यह हमें समझना पढ़ेगा, कितना अजीब है ना, कि जिससे हमने प्रेम किया, चाहे जीवन बर किया, या साल, दो साल के लिए किया, एक लम्हे में उपच्ता है, बस खटाक से कुछ क्लिक करता है और यह घटना घट जाती है, हम जिसे रोज-रोज देखने आते हैं, वही साधरन सी सूरत अचानक एक पल में दुनिया की सबसे प्यारी सूरत बन जाती है, जिसे कभी देखा नहीं, वह अजनभी चेहरा एक प गरीब तरीके से भी जिसे अकेले में सोचकर हसी फूट पड़ी, लेकिन उसके आने के तरीके से उस लम्हे का जादू कम नहीं होता, वह हमेशा वही रहता है, अपने सबसे शुद रूप में एक जादू लम्हा, कौन यकीन करेगा कि एक लड़का एक लड़की पर उस लम लड़का महले की सबसे साधारण और घरेलू लड़की पर उस लम्हा मर मिटा था जब वो बरामदे में दरी पर बैठी, लगजा गलेगा रही थी और चार छोटे पिल्ले उसके सामने बैठे ध्यान से गीत सुन रहे थे, एक लड़की अपने पांच साल पुराने उस बेस लड़की अपनी सहेली के कंदे पर सिर टिकाए, लड़के की बाते सुन रही थी, टेप पर गीत बज रहा था, ऐसा लगता है अब दिल मेरा खोने को है, और बाहर हो रही थी बारिश, लड़की लड़के का किस्सा सुनते सुनते ऐसी खोई कि फिर न उबरी, एक लड़का एक एक्स्ट्रा गोलगपे के लिए बड़ी बड़ी आँखें नचा कर जिक जिक करती लड़की पर ऐसा फिदा हुआ कि जब तक उसने हाना कर दी, तब तक उसके घर के चक्कर लगाता रहा, वो अलग बात है कि बाद में जब जिस जिक जिक पर मर मिठा था, उसी जिक जि ना जिक जिक में है, ना बारिश और रोमैंटिक गानों में, सारा जादू उस पल में है, जो कैसे आएगा कोई नहीं जाता, दो रंगीन रसाइनिक द्रव मिलकर जिस पल गारे गुलाबी रंग में बदल जाते हैं, वही पल इश्क के जल्म लेने का पल है, इसी लिए तो जिन्दगी बीच जाती है, प्रेम बीच जाता है, वो पल नहीं बीचता, वरना अंगिनत मुलाकातों के बीच वही एक जगमगाता पल कैसे याद रह जाता है, इश्क का जन्म लेना ऐसी ही जादोई घटना है, जैसे जादूगर के रेश में रुमाल से सफेद कबूतर का जिक्रे यार चले, पलवी त्रिवेदी, क्या खुबसूरत लवनोट्स है न, ये काश इतना सुन्दर लिखना मुझे भी आता, इतना सुन्दर लिखना हम सब को आता है, तो सोचिए हम सब कितने रोमेंटिक होते हैं, एक आखरी लवनोट और उसके बाद आप सब की कुछ कविताएं, इस लवनोट का नाम है कत्रा कत्रा लंस का जादू, चैत की एक रात खुला तारों भरा आकाश था, हवा में सर्दी की हलकी खुनक घुली हुई थी, चौत का चांद एक परफेक्ट नाइट लेम की तरह इतना मध्धम जल रहा था कि लड़का लड़की एक घर की छट है, चारों और से तीन फिट उची बाउंटरी की आड़ बनाती हुई, चट के बीचो बीच एक बिस्तर बिचा हुआ है, एक खूपसूरत फूलो वाली चादर उस पर करीने से बिची हुई है, बिस्तर के सिराने ब्लूठूथ स्पीकर पर बश्ती हुई, हिंद की सबसे खूपसूरत प्रेम कविताएं, और घर के पास ही नशीदी जंगली गंद से गमकता हुआ महुआ, जिसकी एक बड़ी शाक छट पर जूलाई है, और पके पीले रस भरे महुए छट पर टप टपक रहे हैं, लड़की की सिहरती निर्वसन पीठ एक सफेद कागस की तरह खुली हुई है, और लड़का उसके रूम रूम पर अपने नर्म होटों से नजमें लिख रहा है, हर नजम को लड़की आँखे बंद किये पढ़ती है, हर नजम उसके दिल में लफज दर लफज गूँज रही है, और लड़की की देह मानो एक सरोध जिसे लड़के क की उंगलियां राक को शुरू करने के पहले ट्यून कर रही है, स्पीकर पर एक कविता किसी स्त्री की मुलायम आवाज में गूंज रही है, जिसके पार्श में सरोध का मध्धम संगीत है, जब उत्रो मेरी देह में प्रथंबार, आना यूं जैसे आता है बारिश का मौसम, बन जाना काली बदली, मध्धम फुहारे हो जाना पहले पहल, भिगो देना तन्मन एक सुहानी रिमजिम से, फिर कहीं जाकर तूटकर बरसना मूसलाधार, बदली को मिटा देना, मुझ में ही कहीं गुम हो जाना, दोनों की सांसें सांसे नहीं, बलकि तेज कुलाचे भरते म्रिग हैं, दोनों की धड़कने धड़के नहीं, बलकि पखावच पर दृत गती में बचती एक ताल है, लड़की का चहरा प्यासी धरती है, और लड़के के होट अशार की बरखा, दोनों के जिस्म जिस्म नहीं बल्कि नो दो नदियों का पावित्र संगम है दोनों लज्जा के आवरन से मुक्त दोनों ने सिर्फ प्रेम पहना हुआ अपनी पीट पर लड़की के नाकोनों की तेज चुभन महसूस कर लड़का एक आहा के साथ फुस-फुसाया है जंगली बिल्ली कहीं की जंगली बिल्ली सिर्फ खरोश्ती ही नहीं काटती भी है लड़के के निचले होट पर बिल्ली ने हौले से दाद कड़ाए है और कविता के स्वरों के बीच हवा में एक हासी भी खनक गई है जैसे किसी नवधू का कंगना बजा हो तुम्हें पता है तुम्हारी ये हंसली इस दुनिया में एक मातर जगह है जो मेरी है और मैं सबसे छुप कर इस घाटी में अपना एकांत बिताना चाहती हूँ लड़की ने लड़के की गर्दन के नीचे सावले मुलायम गहवर पर अपने होट टिका दिये हैं और ये उजले पहार मेरा घर है जहां मैं सबसे उदास वक्तों में आकर सिर टिकाना चाहूँगा लड़का उनकापते सिहरते परवतों पर सर रख कर बड़े नर्म स्वर में बोल रहा है कविता अपने दूसरे अंत्रे में पहुँच गई है आना यूँ जैसे कोई संगीतकार बजाता हो अपना पसंदीदा वाद्य मेरी दे को बना लेना सरोत विलंबित लहके आलाप से उठाना राग सोहनी का मुखडा सारे सुरो पर ठहरते हुए बढ़ाना आठ गुन में ले जाकर खत्म करना बंदिश और चन्न से तूट जाने देना सरोत के तारों को लड़की की हर गहरी सांस के साथ लड़के की कानों में घुलती मीठी करा कुछ यू है जैसे कविता के लवजों को मानी मिल रहे हूं लड़के के कांदे पर एक लाल सेमल लड़की ने खिला दिया है ये सेमल का फूल एक हफ़ते ना मुर जाएगा शरारती बिल्ली ने एक आँख दबाई है और एक हफ़ते बाद ये कांदे की शाक से तूट कर मन में समा जाएगा और इस पर नया फूल खिल जाएगा लड़की की नदी देहे में तेज लहरे मचल उठी हैं लड़के के माते से पसीने की एक बूंद लड़की के गालों पर गिराई है लड़की की गर्दन पर भी पसीना ओस की तरह चमक रहा है लड़का सरोत पर सोहनी की आखरी तीवर ताने बजा रहा है और बड़े गुलाम कहीं आसमान में गा उठे हैं प्रेम जोगन बनके राख खत्म होने को है लड़की की आखों की कोरों से सुख की दो लकीरें कानों तक खेचाई हैं जिनने लड़कें ने अपनी जिवा से अपने हलक में उतार लिया है सारी काइनात निशब्ध इस अद्भुत संगीत को सु तुम आना यूँ जैसे सुभा आजाती है रात की चादर को धीरे धीरे हटाती हुई छा जाना प्रिये बनकर उजाला भोर का तारा अब सोने की तैयारी में हैं देर से भागते दोनों म्रिग अब विश्राम कर रहे हैं पखावच पर बच्ती एक ताल अब विलंबित ले में आ गई है भागी रती और अलक नंदा अब गंगा कहला रही हैं कामनाओं की आँच ठंडी हो गई है और सूरज की प दो जिस्मों में अपने अपने घर बना कर रहते दो मन एक दूसरे से लिप्टे नींद के आगोश में हैं महुआ की गनी तैनी ने दोनों के ऊपर छाओं बिछा दी है तप तप तपक रहा है महुआ रस हौले हौले अरी चडिया ज़रा धीरे चैको कि प्रेम की नींद सोत की दो जूड़ी आँखों में जाकते स्वक्न कहीं जटक ना जाए पल्लवी त्रवेदी कत्रा कत्रा लंस का जादू जिक्रे यार चले लव नोट्स